हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर फैजान। जैसे कि विंटर शुरू हो चुका है और विंटर में सबसे ज़्यादा फेस होने वाली प्रॉब्लम है सर्दी, खांसी, जुकाम, नाक से पानी बहना, आँखों से पानी बहना और गले का इन्फेक्शन। तो इसी के रिलेटेड मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो काफ़ी अच्छे से काम करती है। मेडिसिन का नाम है एलियम सेफर 30, जिसे 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर और 2 बूंद रात को डायरेक्ट टंग पे लेना है। 3-4 दिन लेने से आपको ये सारी प्रॉब्लम से ठीक कर सकती है और पूरी सर्दी की सीज़न में ये आपको इससे बचाए रख सकती है। ये काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहे। स्टे ट्यून्ड, स्टे सेफ। थैंक यू।